क्या आप जानते हैं, इनका टन नाम के पक्षी की बड़ी बड़ी मूंछें होती हैं। ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये पक्षी जब 2 साल का हो जाता है तब इसकी मूंछें आती हैं। इनका टन की लाल चोंच, लाल पैर और विशिष्ट सफ़ेद मूंछें तब तक विकसित नहीं होती जब तक वे 1 और 2 साल के नहीं हो जाते। इनका टन जंगल में 14 साल तक और अच्छी परिस्थितियों में 20 साल तक जीवित रह सकते हैं। अच्छी परिस्थितियां का मतलब तो आप अच्छे से समझ सकते हैं। चलिए मैं ही बता देता हूँ। इसका मतलब है इंसानों से बचकर रहना।